Hello everyone, welcome back to our channel Savi's classes. Today we will learn lesson 6 birds and animal from class 1. बच्चों आज हम बर्ड्स एंड एनिमल्स लेसन पढ़ेंगे. हम उनके नेम्स विद स्पेलिंग लर्न करेंगे. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. बर्ड्स एंड एनिमल्स. बर्ड्स. डक. DUCK डक. डक मीन्स बतख. hen. HEN hen. hen means मुर्गी. crow. CROW crow. crow means कौआ. peacock. PEACOCK peacock. peacock means मोर. parrot. PARROT parrot. parrot means तोता. next animal's name. cat. CAT cat. cat means बिल्ली. monkey. MONKEY monkey. monkey means बंदर. goat. GOAT goat. goat means बकरी. cow. COW cow. cow means गाय. horse. HORSE horse. horse means घोड़ा. सो हमने बर्ड्स एंड एनिमल्स नेम लर्न किए विद स्पेलिंग. हमने कौन कौन से बर्ड्स नेम पढ़े? डक, हैन, क्रो, पीकॉक, पैरट. डक मीन्स बतख, हैन मीन्स मुर्गी, क्रो मीन्स कौआ, पीकॉक मीन्स मोर एंड पैरट मीन्स तोता. नेक्स्ट एनिमल्स नेम. हमने कौन कौन से एनिमल्स नेम लर्न किए? कैट, मंकी, गॉट, काऊ, हॉर्स. कैट मीन्स बिल्ली, मंकी मीन्स बंदर, गॉट मीन्स बकरी, काऊ मीन्स गाय, हॉर्स मीन्स घोड़ा. यहाँ डिफरेंट टाइप की वर्ड्स देख पा रहे होंगे. ऑस्ट्रिच. OSTRICH ऑस्ट्रिच. रूस्टर. ROOSTER रूस्टर. चिक. CHICK चिक. goose. GOOSE goose. eagle. EAGLE eagle. hen. HEN hen. duck. DUCK duck. PARROT parrot. vulture. VULTURE vulture. बच्चों अब हम वाइल्ड एनिमल्स नेम पढ़ेंगे. टाइगर. TIGER टाइगर. लायन. LION लायन. एलिफेंट. ELEPHANT एलिफेंट. जिराफ. GIRAFFE जिराफ. मंकी. MONKEY मंकी. चीता. CHEETAH चीता. हिप्पोपोटामस. HIPPOPOTAMUS हिप्पोपोटामस. राइनोसॉर्स. RHINOCEROS राइनोसॉर्स. लेपर्ड. LEOPARD लेपर्ड. जैकल. JACKAL जैकल. फॉक्स. FOX फॉक्स. डियर. DEER डियर. नेक्स्ट बच्चों हम डोमेस्टिक एनिमल्स नेम भी पढ़ेंगे. काऊ. COW काऊ. शिप. SHIP शिप. गॉट. GOAT गॉट. पिग. PIG पिग. रैबिट. RABBIT रैबिट. डक. DUCK duck. turkey. TURKEY
TURKEY turkey, fish FISH fish, horse HORSE horse, chicken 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 chicken, bee BEE rooster ROOSTER rooster। सो बच्चों ये सारे एनिमल्स डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं। नेक्स्ट वर्कशीट इज ट्रू फॉल्स। आपको सेंटेंस बताना है ट्रू है कि फॉल्स है। अगर ट्रू है तो आपको टिक करना है और फॉल्स है तो आपको गलत का निशान बनाना है। सो फर्स्ट सेंटेंस इज दिस इज अ डॉग। डॉग की पिक्चर बनी है तो हम ट्रू पे निशान लगाएंगे। दिस इज अ बर्ड, नो दिस इज अ कैट तो हम फॉल्स पे। दिस इज अ स्नैक, यस राइट दिस इज अ स्नैक सो राइट निशान हम लगाएंगे। दिस इज अ पैरट, नो दिस इज अ हॉर्स, रॉन्ग। दिस इज अ हॉर्स, नो दिस इज अ टर्टल, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। दिस इज अ रैबिट, यस दिस इज अ रैबिट। दिस इज अ बर्ड, नो दिस इज अ फिश सो रॉन्ग। और बर्ड्स की पिक्चर दी गई है, आपको सही बर्ड्स पिक्चर के साथ सही बर्ड्स नेम को मैच करना है। तो फर्स्ट ईगल, ईगल ईगल को हम मैच करेंगे ईगल से। नेक्स्ट पैरट, डक, चिकन, आउल एंड लास्ट पेंगुइन। इस वर्कशीट में लेटर मिसिंग है, हमें लेटर को फिल करके बर्ड्स नेम को पूरा करना है। PENGUIN पेंगुइन। नेक्स्ट आउल, पैरट PARROT पैरट, ऑस्ट्रिच OSTRICH ऑस्ट्रिच, ईगल। नेक्स्ट डक, चिकन, क्रो। तो यहाँ पर हमने लेटर्स फिल करके बर्ड्स नेम को कंप्लीट कर दिया है। तो बच्चों आज आपने पढ़ा लेसन 6 बर्ड्स एंड एनिमल्स। आपने डिफरेंट टाइप की बर्ड्स नेम एंड डिफरेंट टाइप के एनिमल्स नेम्स लर्न किए। डोमेस्टिक एनिमल्स लर्न किए, वाइल्ड एनिमल्स लर्न किए और बर्ड्स की वर्कशीट भी देखी, एनिमल्स की भी वर्कशीट आपने करी। और आपको क्या करना है, घर पर इन सब के नाम अच्छे से याद करने हैं, एक नोटबुक में लिखना है और स्पेलिंग को आपको रोज़ 2 से 5 मिनट रीड करना है, लर्न करना है। अगर आप रोज़ लर्न करेंगे तो आपको इसकी स्पेलिंग अच्छे से याद रहेगी। तो बच्चों आपको ये चैप्टर लेसन 6 बर्ड्स एंड एनिमल्स कैसा लगा? अगर आपको ये लेसन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।